जय हिंद साथियों, वेलकम टू ट्रिकी जी के बाय गुरुजी। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही प्यारी ट्रिक सिखाने वाला हूं कि कैसे आप इस ट्रिक से सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट में नेहरू जी से लेकर मोदी जी तक के जितने भी प्रधानमंत्री रहे हैं उनको आप आसानी से कैसे याद रख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ 2 मिनट इस आप ट्रिक को सुन लीजिए और आप सिर्फ मन में 2-3 बार इसको मैंने में दोहरा लीजिए, आपको आसानी से ये सारे याद हो जाएगी। तो दोस्तों चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं फटाफट। तो सबसे पहले इनका मैं आपको एक क्रम बता देता हूँ, आप इनका क्रम देख लीजिए। ये जो क्रम है इनका, आप देखिए, नेहरू जी से लेके लाल बहादुर शास्त्री जी, इंदिरा गांधी जी, मोरारजी देसाई जी, चरण से हैं, राजीव गांधी, बीपी से हैं आपके, इसके बाद चंद्रशेखर, बीपी नरसिम्हा राव, अटल बिहारी वाजपेयी, एच डी देवगौड़ा, इंद्र कुमार गुजराल, डॉक्टर मनमोहन सिंह और अभी जो वर्तमान में आपके प्रधानमंत्री हैं वो हैं नरेंद्र मोदी जी। तो दोस्तों अभी आपको मैंने बस मोटा मोटा दिखा दिया। अब मेरी आप देखिए जादुई ट्रिक ये कैसे आपके दिमाग में बैठती है सिर्फ और सिर्फ 2-3 बार पढ़ने के बाद ही। तो ट्रिक दोस्तों कुछ मेरे इस टाइप से है कि जवाहर के गुल्लक को लाल इंदिरा ने मोर के संग चौधरी को राजी किया। अच्छा, जवाहर के गुल्लक को लाल इंदिरा ने मोर के संग चौधरी को राजी किया और विश्व चंद्र को पकड़ लिया। वाह रे वाह, वाह रे वाह। दोस्तों ये वाह रे वाह और इसलिए इसकी कोई ट्रिक में नहीं है, बस ये मैंने सिर्फ थोड़ा फनी पर्पज़ से लगाया है ताकि ट्रिक आसान हो जाए। तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, जवाहर के गुल्लक को लाल इंदिरा ने मोर के संग चौधरी को राजी किया और विश्व चंद्र को पकड़ लिया। वाह रे वाह। इसलिए तो नरसिम्हा ने अटल होकर देवराज इंद्र को गुजराल बुलाया, फिर अटल ने मोहन मोदी को गले लगाया। सिंपल सी ट्रिक दोस्तों, इसको आप मन ही मन में सिर्फ 4-5 बार बोल दीजिए, आपको आसानी से याद हो जाएगी। उसके बाद आप एक बार रिवाइज कर लेना। मुझे पूरा भरोसा है कि इस ट्रिक से आप कभी भी प्राइम मिनिस्टर्स के नाम नहीं भूलेंगे। अब दोस्तों चलिए इसको ट्रिक से लिंक करते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे, देखिए इसमें कहानी में छिपे नाम जो है, जवाहर से जवाहरलाल नेहरू, गुल से गुलजार नंदा। दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि जो सेकंड नंबर पर देख पा रहे हैं आप, गुलजार नंदा, ये अस्थायी प्राइम मिनिस्टर थे, ये स्थायी रूप से नहीं थे, इसलिए आपको पुरानी इमेज में ये दिखे नहीं, इनका नाम नहीं दिखा। क्योंकि अधिकतर आप देखोगे तो नेहरू जी के बाद सेकंड नंबर का नाम आता है लाल बहादुर शास्त्री का। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि नेहरू जी के बाद अस्थायी प्रधानमंत्री कौन थे, तो आपको गुलजार नंदा याद रखना है। ओके दोस्तों, तो आप देखिए इसमें आपको शब्द एकदम क्लियर दिख रहा है। जवाहर से जवाहरलाल नेहरू, गुल से नंदा जी, लाल से लाल बहादुर शास्त्री जी, इंदिरा से इंदिरा गांधी जी, मोरार से मोरारजी देसाई, चौधरी चरण से राजीव से राजीव गांधी, वीर से आप बीपी विश्वनाथ देखिए, चंद्र से चंद्रशेखर देखिए, है ना। तो देखिए यहाँ पे आपको अटल बिहारी वाजपेयी 2 बार बने हैं, यहाँ मैंने लिखा हुआ है, इसको आपको याद रखना है। बाकी मोदी जी वर्तमान में हैं। तो दोस्तों ये छोटी सी ट्रिक थी, मुझे पूरा विश्वास है कि इस ट्रिक से आपको ज़रूर याद हो जाएंगे। आप इसको बस, आप फ़नी ज़रूर है लेकिन यकीन मानिए आपको ये आपका एक नंबर पेपर में सेव कर सकता है। तो दोस्तों मुझे भरोसा है, अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो मुझे प्लीज़ बताइए कमेंट करके। मैं इसमें जो भी मुझसे होगा आगे मैं और भी ट्रिक लाता रहूँगा। तो दोस्तों फाइनल में यही कहूँगा कि अगर आपको ट्रिक अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में बताइए कि आपको अगले किस टॉपिक पे ट्रिक बनाऊँ मैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।